हेलो और स्वागत है आपका इंडिया का रिव्यूज में। मैं हूं बिलाल और इस हफ्ते हम और आप डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं Kia EV6 के बारे में। सेफ्टी की बात करें तो Kia ऑफर कर रही है 8 एयरबैग्स के साथ ऑल 4 डिस्क ब्रेक्स, ABS और ब्रेक असिस्ट विद इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल, हिल असिस्ट, फ्रंट एंड रेयर पार्किंग सेंसर्स और ISO फिक्स चाइल्ड सीट एंकर पॉइंट्स। यही नहीं, EV6 Kia इंडिया लाइनअप की पहली कार है जिसमें ADAS ऑटोनॉमस ड्राइविंग टेक भी इंट्रोड्यूस किया गया है। Like every other ADAS hardware, यहाँ भी आपको मिलता है फ्रंट कोलिजन अवॉइडेंस असिस्ट, लेन कीप असिस्ट, ब्लाइंड स्पॉट असिस्ट, रेयर क्रॉस ट्रैफिक अवॉइडेंस असिस्ट, लेन फॉलो असिस्ट एंड स्मार्ट क्रूज कंट्रोल। कैसा लगा ये वीडियो आपको हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और हमें ये भी लिख भेजिए कि हम अगले हफ्ते किस कार के बारे में डिस्कस करें। मैं हूं बिलाल, लेता हूं आपसे विदा, फिर मिलते हैं।